कैसे हैं आप लोग? तो सामने हम डुकाटी देखें और न्यू बाइक है ये। न्यू मतलब न्यू बाइक ख़रीदा है ये, नंबर प्लेट अभी तक आया नहीं है। और ये कौन सा है डुकाटी का, फर्स्ट टाइम हम देख रहे हैं। कुछ लिखा हुआ है, वाइजर ऊपर करके देखना पड़ेगा। बहुत मस्त बाइक है वैसे तो। चलो हम भी लेफ्ट ले लेते हैं आज। बच्चे को बैठा के जा रहा है, NXT का हेलमेट। साउंड तो ऐसा है नहीं, डुकाटी में याद है। वो आगे से लुक देना देखना है भाई। मस्त है भाई, नाइस बाइक। आगे से भी लुक देखिए भाई, कितनी मस्त है, क्यूट सी बाइक है। स्क्रैम्बलर, डुकाटी स्क्रैम्बलर। एग्जॉस्ट का पाइप भी बहुत मस्त है, बट आगे से भी थोड़ा हेवी लुक देना था। तो बाइक बोल देते हैं डुकाटी वाले भैया को, लेकिन बाइक बहुत सेक्सी है यार। मेरे को फीवर है और बारिश हल्की हल्की हो रही है। ओके, तो अभी मेरा फ्रेंड कॉल किया था, तो हम अभी उसके कॉलेज में आए हुए हैं। तो मेरे टीजॉन कॉलेज जो है उसके बहुत नज़दीक है ये। तो ये है इस्लामिया कॉलेज, जो कि पूरा का पूरा जंगल टाइप है। तो एक चीज़ दिखाते हैं यहाँ पे यार, बहुत मस्त हमको दिखा। तो यहाँ पे मतलब आराम से बाइक चला रहे थे, मिट्टी है तो ड्रिफ्ट मार रहे थे यहाँ पे। तो कॉलेज मेरा तो ख़त्म हो गया, तो दोस्त के आ गए, क्रिकेट खेल रहे थे इतना देर। तो फिर से दिखाते हैं आपको, अभी वहीं से गए थे। तो 220 बाइक में ऑफ रोडिंग तो आराम से होता है यार। ओह गॉड, मस्त है यार। ओके, तो ये भी बड़ा है, मतलब 220 सही में स्ट्रीट बाइक है एक्चुअली। कैसे भी चला सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, रफ यूज़ के लिए बेस्ट है। फक क्या क्या नहीं, ऐसा कैसे गिर जाएंगे, मस्त कॉलेज है। जंगल पूरा। मतलब कॉलेज देखो यार, एकदम पीस। 2-3 ग्राउंड है यहाँ पे, बड़ा बड़ा। और यहाँ पे जहाँ बाइक चलाएं तो बाइक ही ख़राब हो जाएगा पहले से, हालत अच्छा नहीं है। कमाल का कॉलेज भाई, एकदम पीस, ठंडी ठंडी हरियाली पूरा। आराम से स्टूडेंट सब बंक मार के बैठा हुआ है, उस साइड क्रिकेट खेल रहा है। यहाँ पे तो पता भी नहीं क्या करना, क्या करते हैं लोग यहाँ। तो ये बिल्डिंग है शायद कॉलेज का। तो ये कॉलेज से बाहर आ रहे हैं, तो कॉलेज का गेट नहीं है। ओके, मस्त है कॉलेज। तो ठीक है यार, अब चलते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, एम करते हैं 700 लाइक्स का। तो लाइक मारो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब करो यार। तो चलते हैं, इसके
बाद बोलेंगे कि हैव अ गुड डे बॉयज बोल के ये कॉर्नरिंग किए, तो फिर हम भी वो आर एस तरह चले आएंगे उस पार और वो बंदी को धक्का मार देंगे। तो नहीं, तो अब हम बोलते हैं तो ठीक है यार, चलते हैं। तो हैव अ गुड डे बॉयज।